हाय, वैसे तो मैं ऑनलाइन काफ़ी कुछ मंगाते रहता हूँ, लेकिन इस बार कुछ मैंने मंगाया है। ये पिंक स्क्रीन मंगाई है, और ये माइक मंगाया था। बहुत मंगाते रहता हूँ लेकिन कभी मैंने अनबॉक्सिंग नहीं की है। गॉगल्स भी मंगाया था, और ये MI की पावर बैंक मंगाई थी 20,000 mAh की। बट ये वो एक माइक मंगाया था, बट कभी भी मैंने इनके लिए, ये लास्ट वीक ही मंगाया था मैंने। कभी भी रिव्यू वगैरह नहीं बनाता मैं, कभी भी इनका मैंने रिव्यू नहीं किया, ना ही अनबॉक्सिंग कर रखी, तो इन्हें साइड रखते हैं। बट अभी जो हमने मंगा रखी है, ग्रीन स्क्रीन नहीं है, ये पिंक स्क्रीन मंगा रखी है। बिकॉज यहाँ पे जो दीवार है, वो वॉल्स है, वो भी पिंक कलर की है, तो पिंक स्क्रीन मंगाई है। तो इसको देखते हैं, ज़रा खोलते हैं किस टाइप की बनी हुई है। सॉरी, जुकाम हो रहा बहुत तेज। तो इसे खोलते हैं। देखिए, मेरे नाम से आई हुई है यहाँ पे। खोल कर देखते हैं जरा कैसी है और क्या कलर है इसका। अनबॉक्सिंग फाड़ू, एकदम फाड़ दो इसे। ये कैरी बैग दिया है इनने, और स्क्रीन तो काफ़ी अच्छी आई हुई है। बस ये स्क्रीन आई हुई है, बहुत प्यारे कपड़े में है। इसी कलर की मंगाई थी, तो यही कलर आया है, बिल्कुल मस्त एकदम, दीवार में अच्छा लगेगा। तो बस यही था। कितने रुपए की आई आप ऑनलाइन सर्च कर सकते हैं। फ्लिपकार्ट से मंगाई है, ट्रस्टेड वेबसाइट है और फेमस वेबसाइट है, टॉप वेबसाइट्स है। आप बिल्कुल भी भरोसा कर सकते हैं, ऑनलाइन पेमेंट भी करें। बट इसमें एक ये जो है कैरी बैग भी दिया है, कैरी बैग भी अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं। और ये एक कवर था बाहर से, तो यही दिखाना था आपको, आप देख लीजिए। थैंक यू।